रात 3 बजे हल्की बारिश हो रही है। राहुल का फोन अचानक बजा। अज्ञात नंबर। उसने रिसीव करते ही दूसरी तरफ से अपनी ही आवाज में किसी ने कहा, बाहर आओ, नहीं तो मैं अंदर घुस रहा हूं। राहुल ने हंसकर फोन काट दिया, लेकिन ठीक उसी समय दरवाजे के बाहर अपने जैसा किसी का साया पड़ा और दरवाजे पर टॉक टॉक करके 2 बार आवाज हुई। राहुल धीरे धीरे दरवाजे की ओर बढ़ा, फिर रोशनी बुझ गई।